ओके फ्रेंड्स, अगर आपके फ़ोन में माइक के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम देखने को मिलता है, इस प्रॉब्लम को हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, वो आसान तरीके से फिक्स कर सकते हैं। देन इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना तो बनता है। बेसिकली दो प्रॉब्लम देखने को मिलता है इसमें, हार्डवेयर रिलेटेड इशू और एक सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू देखने को मिल जाता है। तो अगर ये हार्डवेयर रिलेटेड इशू होगा तो किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, और सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू होगा तो किस तरह से फिक्स कर सकते हैं। देन इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना तो बनता है। बेसिकली इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और समझते रहिए। सिंपली आपको सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू का सिंपली अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है और एक बार चेक कर लेना, मेक श्योर हो जाना कि सिस्टम अपडेट है या नहीं है। तो यह चेक कर लेना और सारे जो आपका सिस्टम अपडेट है, सॉफ्टवेयर अपडेट है, अपडेट नहीं होगा तो इसे अपडेट कर लीजिएगा, तब उसका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। देन कुछ भी नहीं करना है, आपको एडिशनल सेटिंग्स माना है। एडिशनल सेटिंग्स मारने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल अप करने के बाद आपको बैकअप एंड रेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। उस पर क्लिक करके आपको ईजर ऑल डाटा पर क्लिक करके, टेंशन मत लीजिए, आपका पूरा डाटा डिलीट मैं नहीं करवाने वाला हूँ। यहाँ पर सबसे ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलता है, रेस्ट सिस्टम सेटिंग्स ओनली। उस पर करना, क्लिक करने के बाद जो भी सिस्टम में उन्नत फिर हो गया, आप गलत सेटिंग्स कर दिए होंगे, ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगा। अगर दोस्तों अगर हार्डवेयर रिलेटेड इशू होगा तो आपको कुछ भी नहीं करना, मोबाइल रिपेयर दुकान पर जाना और वो फिक्स कर देंगे। अगर दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव साथ नॉलेजेबल लगा तो डेफिनेटली मेक श्योर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।